हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और कहीं ना कहीं आइए मैं फिर से एक हमारे माइंड में जो है वो बहुत दिन से चल रहा था कि मैं कभी ना कभी आपको एक अज़ान सुनाऊं, और वो मूड आज बन चुका है। और आइए मैं कुछ अज़ान के कलमात सुनाता हूँ, अगर पसंद आए तो हमारे वीडियोज़ को शेयर करेंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह